चुप। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, घर के होंगे भाई साहब। यार कितनी स्पीड हो गई थी हमारी, मगर नहीं रुका दूंगी, लड़ेगा नहीं कोई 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 तो गाइस मैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि बाबा ये क्या है बाबा। अच्छा कुछ यार इतनी स्पीड हमने लेकर जानी नहीं थी।
यार सेकंड पोजीशन आपकी आपके भाई की। शिट यार गाइस 20 स्टेज आ गई है। क्योंकि हम फर्स्ट आ गए हैं। अरे भाई फर्स्ट क्यों आए हैं ये भी आपको। चल अबे अरे भाई साहब शिट बात नहीं कोई बात यार इधर से कुछ कुछ तो कुछ चल यार इस दफा पोजीशन नहीं ले सकते फिर से ये गाइस जो जितनी मैं पोजीशन पीछे चल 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 जाते हैं भाई साहब कोई सोते आप देखते हैं। कुछ करना पड़ेगा। अरे बाबा कुछ करना चल अब चल निकलो इधर से साला पीना नहीं और शाम को काम तो फिर पीना